तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप पुराने से पुराने फ़ोन की आवाज़ को कैसे बढ़ाइएगा। जी हाँ गाइज, अगर आपके पास कोई पुराना फ़ोन है जिस फ़ोन का ना स्पीकर का आवाज़ बहुत ही कम हो गया है, चाहे यहाँ से कोई भी सॉन्ग सुनते तो यहाँ पे आवाज़ कम हो गया है, या फिर किसी से बात करते तो यहाँ से भी आवाज़ कम आ रहा है, और आप अपने फ़ोन में ना नया स्पीकर डलवाने का सोच रहे हैं, तो आप बिल्कुल इस वीडियो को ना बारीकी से और लास्ट तक देखते रहिए। क्योंकि आप स्पीकर डलवाने जाइएगा ना तो आपको वहाँ पे ना दुकानदार ये नहीं कहेगा कि आपके फ़ोन में सेटिंग से आवाज़ बढ़ जाएगा, आपके फ़ोन में नया स्पीकर लगा देगा। तो आपको क्या करना है, अपने फ़ोन की आवाज़ को ना इंक्रीज करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, तो आप अपने फ़ोन की सेटिंग की मदद से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को ना इंक्रीज कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए क्या करना होगा, इस 2 मिनट के वीडियो को गौर से देखना होगा। देखिए, आपके पास पुराना फ़ोन है या फिर नया फ़ोन है, उस फ़ोन की आवाज़ कम हो गया है, कॉल पे बात करते समय कम आता है आवाज़, या फिर गाना वगैरह सुनते हैं, रील्स वगैरह देखते हैं तो यहाँ से स्पीकर की आवाज़ बहुत ही कम आता है। तो इसको अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो देखिए, आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के ना प्ले स्टोर को ओपन कर लेना होगा। जैसे ही आप अपने मोबाइल का प्ले स्टोर ओपन कर लीजिएगा, देन यहाँ पे सर्च करने का ऑप्शन आ जाएगा। आपको यहाँ पे सिर्फ लिखना है साउंड बूस्ट, ये लिखकर आपको यहाँ से सर्च कर देना है। देखिए, आप देखते रहिए इस वीडियो को, क्योंकि इस वीडियो में मैं कमाल का ट्रिक बताने वाला हूँ। साउंड बूस्ट लिखकर सर्च कीजिएगा तो बहुत सारा एप्लीकेशन आएगा। आपको 1 MB का ये एप्लीकेशन अपने फ़ोन के अंदर में इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद अब आपको क्या करना है, सिंपली बैक आ जाना है, यहाँ पे कुछ नहीं करना है। अब आपके फ़ोन में यहाँ पे अगर आप अपने आवाज़ को फुल कर दिए हुए हैं, फुल करने के बाद दोस्तों इस वाले 3 लाइन पे जाने के बाद, सेटिंग में जाने के बाद, यहाँ से भी आप अपने आवाज़ को यहाँ से फुल किए हुए हैं, यहाँ से भी आवाज़ को फुल किए हुए हैं, फिर भी आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है, तो देखिए आपको क्या करना है, इस ऐप को ओपन कर लेना है। ऐप ओपन करने में दोस्तों अलाउ कर देना है। अब ये देखिए 100% है, ये भी आपको 100% आ जाएगा, फिर भी आपको फ़ोन का आवाज़ नहीं आ रहा है, तो ये एक सेटिंग दिया हुआ है, इस सेटिंग पे आप क्लिक कीजिएगा ना तो यहाँ पे बहुत सारा सेटिंग आता है। इसी सेटिंग के अंदर में ना एक सेटिंग आता है सेटिंग का। आप इस सेटिंग के अंदर में जाइएगा ना तो यहाँ पे मिनिमम अलाउड बूस्ट, आप इस पर क्लिक कीजिए तो ये देखिए 60% ही आवाज़ था। तो क्या खाक आवाज़ आपको स्पीकर से या कॉल पे बात करते समय आवाज़ आएगा, इसको आप 100% कर दीजिए। देन देखिए, अब देखिए आपका फ़ोन का आवाज़ यहाँ पे ना बूस्ट हो जाएगा, और यहाँ पे ना बिल्कुल आपका फ़ोन जैसे बजेगा ना तो लगेगा डीजे ही बज रहा है। ठीक है, तो आप कॉल पे बात कीजिए या अपने फ़ोन में कोई गाना सुनिए, आपका फ़ोन का आवाज़ यहाँ पे ना 500% से भी ज़्यादा बूस्ट हो गया है। ठीक है, तो इस तरह से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को बूस्ट कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक करना ना भूलिए।